Hello everyone, a very good morning. I'm Shailja Trangal, your host for today's event. I welcome you to this webinar organized by Concept Investwell Private Limited. For those who are meeting us for the first time, I'd like to introduce ourselves a little. So we've been in the Indian capital markets for 25 years now, and along the way we got into portfolio management services. And when we had gotten the approval from SEBI for the first time, we were the first one in South Gujarat to get it. And since then, we have risen so well and big that it's about to complete 13 years now. In fact, the next month. What we're celebrating is the wealth that we have helped our clients build. And it's neither abstract nor a formula. And that's why we call it the art and science of wealth creation. Now, proceeding to today's topic of presentation, I'd like to say that it goes without saying how food and we are integrated. It's mankind has been as long as food has been, and we have just been together forever. Evolution of mankind has been dynamic and evolving in nature, and so has dining. So in today's presentation, we will be understanding the demystification of food delivery. To demystify the food delivery, we have Sanjay Ladha with us. He is a CFA Level 3 candidate with around 5 years of relevant work experience. He is a strong, opinionated financial sector analyst here at Concept. And interestingly, he has a knack for understanding new age companies, which he will be unveiling today. So ladies and gentlemen, I hope your espresso shots are down, notepads are ready, because Sanjay has a lot to offer. I hope you bag a dozen things from him today. In case you have questions, kindly post them in comment section. All the best, and over to you, Sanjay. Thank you, Shailja, for the introduction. So just let me give you, is the screen visible? Yes, yes, it is. Oh, hold on one second. Yeah, and is my voice audible to you? Yes, it is. Yes. Yeah, so thank you. So, good morning, everyone. And thank you, Shailja, for introduction and also for giving a brief about today's topic. And thank you, everyone, for showing interest on the Sunday morning. So before going to today's topic, ek exercise kar lete hai, choti si. Sabke paas mobile hoga. Please apna mobile nikaliye. And I am sure sabke paas app to hoga hi Zomato ka. To business ko samajhte samajhte, कुछ खाना भी ऑर्डर कर दीजिए अपने लिए, क्योंकि पहले पेट पूजा फिर कोई काम दूजा कर लेते हैं, राइट? तो जैसे कि हम सबने बात की, आई एम अज्यूमिंग कि आप सबके महीने का एक ऑर्डर तो बाहर का होता ही होगा, एंड दैट यू हैव सीन एटलीस्ट वन फूड डिलीवरी राइडर्स ऑन द रोड। ये कोई आश्चर्य की बात नहीं है, जिस तरह से वी आर सीइंग न्यू वे ऑफ डिलीवरिंग फूड एट अवर प्लेसेस। This is the new normal way of ordering food, and this change is inevitable. As the saying goes, it is not the strongest of the species that survive, but the ones that are responsive to change, written by Charles Darwin. In the same way, this industry has come a long way, and it has changed the landscape from traditional tiffin wala to ordering just on your fingertips. But before moving on to today's topic, let's first dwell more on how we see our businesses. So I need not to say what is business, as everyone present over this webinar is involved or doing some or the other businesses. पर बहुत ही simple language में मैं अगर आपको बोलूं कि generally हम businesses को कैसे देखते हैं, तो normally हमने पैसा लगाया, उससे कुछ business activity किया, and wo business se we generated more money as output. But while we zoom a business activity, har ek business koi na koi problem solve karta hai. So the essence of any business is to identify problem, make it simple to use for larger audience, and as time passes, the doing of business changes wherever required. If businesses are able to change with time, it benefits disproportionately to the ecosystem at large.
as this quote written by Forrest Marsh Jr., if you make a really good product that people want and are willing to pay for, money will come. तो कैसे कोई बिजनेस प्रॉब्लम सॉल्व करता है? Here you see various modes of transportation. जैसे कि आप सबको पता होगा, all this mode of transportation solves one simple problem, that is reaching from one place to another. But अगर मैं आपको बोलूं कि एयरलाइन इंडस्ट्री का क्या काम, तो शायद आप सब मुझे पागल करार कर देंगे. Because as we all are aware and agree, airline company solves a very crucial problem. That is, it is very convenient for long route and it saves our time disproportionately. Similarly, a lot of problems solved in a traditional way are now being solved at a much larger scale without compromising on precision and effectiveness of the solution, thanks to the internet. Now let's understand how internet has made our life easier with the help of this video. तो जैसा कि आप सबने देखा, इंटरनेट ने कितना काम आसान कर दिया है. सो नाउ लेट मी शेयर अनदर एग्जांपल वेयर आई हैव कंपेयर्ड द ट्रेडिशनल कंपनी विद इंटरनेट कंपनी. सो व्हाट इज दैट दिस इंटरनेट कंपनीज डू डिफरेंटली देन द ओल्ड वे ऑफ डूइंग बिजनेस. ऑफ कोर्स एवरीवन हियर नोज व्हाई डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज are gaining so much popularity in today's time and in our day-to-day life, how we all are surrounded to the world of internet. Kuch inputs main aapke saath share karna chahunga, which I feel are in the favor of these companies, that are their asset-light business model, an application with just one click away all that we want, convenience to all the parties involved in the ecosystem, time and cost and etc. But actually, this topic needs a separate session altogether. So coming back to where we are, ye internet companies have benefited due to the emergence of data so cheap, easy internet accessibility, and they are able to gauge consumer buying pattern and behavior in one particular geography, and therefore they are able to expand their scale at very fast pace and with low capital requirement. ये एक example है जिसकी आज मैं बात करूं. Amazon has gained a scale and international presence in less than half year what Walmart has achieved. Giving you just a brief, Amazon is a 26 year old company while Walmart is a 58 year old company. So why this has happened? So because the nature of Walmart business is कैपिटल इंटेंसिव, जिसकी वजह से दूसरी जगह स्केल नहीं कर पाए एंड इट्स ओनली लिमिटेड टू वेरी स्पेसिफिक ज्योग्राफी. वाइल एमेजॉन ने एक एप्लीकेशन के थ्रू बाय कीपिंग इट्स मॉडल असेट लाइट दे हैव स्केल अप ऑल ओवर द पार्ट्स इन द वर्ल्ड. तो आज का तो जो टॉपिक है फूड डिलीवरी बिजनेस का, उसको भी सबसे बड़ा पुश अगर मिला है तो वो इंटरनेट की वजह से मिला है. बट क्या ये फूड डिलीवरी बिजनेस एक नया कॉन्सेप्ट है? आई एम श्योर मोस्ट ऑफ यू एग्री विथ मी दैट
the concept of food delivery isn't new. From ordering telephonically to using dedicated online platforms linked to a particular restaurant, the process of food ordering has become so easy. Last 5-7 years ki agar main baat karu, to aisi companies globally aise appear hui hai jiske paas ek naya hi magic formula hai. Where earlier version of online and offline food delivery were limited to a single restaurant or menu, it is now a veritable buffet allowing customer access to thousands of restaurants and millions of dishes. जैसे कि हम सब ने सुना ही होगा मुंबई डब्बा वाला की स्टोरीज एंड उनकी एफिशिएंसी की तारीफ, वहां से सीमलेसली यूजिंग फिंगर टिप एप्लीकेशन टू सर्व वेर एवर वी वॉन्ट एंड वॉट एवर वी लाइक. सो एज यू ऑल आर ऑलरेडी अवेयर ऑफ फूड डिलीवरी बिजनेस इन्वॉल्व थ्री पार्टीज, दैट इज कस्टमर, रेस्टोरेंट एंड फूड डिलीवरी. While we all have witnessed and seen problem faced by each of these parties, starting with us, that is customers, they have a very limited choices. Ek proper menu available nahi hota tha order karne ke liye. We have to wait for longer period of time for food to get delivered at our places. Aur koi reviews bhi available nahi hote the. Yehi main agar restaurant ke point of view se baat karu, to unko extra delivery boys rakhne padte the. जहां दो की जरूरत होती थी वहां तीन चार होते थे टू टेक केयर द वीकेंड्स ऑर्डर. लिमिटेड डाइन इन अवेलेबल ड्यूरिंग वीकेंड्स, एंड वो लोग 4-5 किलोमीटर के अंदर रेडियस में ही डिलीवर कर पाते थे, जिसकी वजह से रेस्टोरेंट वाले स्केल नहीं कर पाते थे. और अगर मैं डिलीवरी राइडर्स की बात करूं तो डिलीवरी बॉयज डज नॉट गेट एडुकेट मनी एंड इट्स नॉट फ्लेक्सिबल फॉर देम ऑल्सो. उनका टाइमिंग जो होता था वो फ्लेक्सिबल नहीं है, राइट? तो क्या किया ये प्लेटफॉर्म ने, तो ये सारी जो फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म बेस्ड कंपनीज इमर्ज हुए हैं, उन्होंने ये इकोसिस्टम को बहुत इजी एंड स्मूथ बना दिया है. सो विद द हेल्प ऑफ दिस फूड टेक प्लेयर्स, कस्टमर जहां चाहिए वहां से ऑर्डर कर सकता है, रेस्टोरेंट वालों को ऑनलाइन कस्टमर बेस मिल गया है, एंड फूड डिलीवरी बॉयज को जब चाहे तब काम कर सकते हैं. तो कैसे कर सकते हैं, मतलब क्या बेनिफिट्स और मिले हैं इनको. सो फॉर एग्जाम्पल, एज अ कस्टमर अपने को व्हाट वी हैव गेट इज वैरायटी ऑफ रेस्टोरेंट्स एंड मेनू. वी कैन चेक रिव्यूज एंड क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट एंड इट कैन डिलीवर एट माई डोर स्टेप. फॉर रेस्टोरेंट एट नो और मिनिमल कॉस्ट दे कैन जनरेट इंक्रीमेंटल रेवेन्यू. उनको कोई नो नीड टू हायर नाउ राइडर्स एंड कंपनीज कैन फोकस ऑन मेकिंग फूड मोर डिलीशियस एंड आर एबल टू आउटसोर्स अदर एक्टिविटीज. सो फॉर डिलीवरी राइडर्स दे विल गेट एडुकेट कंपनसेशन फॉर एवरी राइड्स दे फुलफिल. तो अगर मैं इन सिंपल लैंग्वेज में बात करूं तो ऑल इन ऑल ये प्लेटफॉर्म ने दिस बिजनेस को वेरी कन्वीनियंट टू ऑल पार्टीज एंड उनका टाइम एंड कॉस्ट रिड्यूस कर दिया है. Right. अब since this industry solves so many problems for the ecosystem at large, we are seeing the emergence of these platform-based players all across the countries. Right. Now, you know, with the emergence of these platform players, as this is 15-year-old industry, इतने छोटे से time period में this industry has undergone so many changes. Starting with 2005 to 10 period, the business is used to be listing platform. This restaurant discovery platform used to help customer ki kaun sa restaurant available hai, kya menu hai, as same like Just Dial, which provide local search related services to users all across in India to search anything. Jaise jaise time pass aata gaya, time aur jyada raha, they wanted to monetize these services through demand generation by focusing on targeted marketing program to drive awareness and interest in restaurants and products and to generate order for restaurant delivery players. And this model is called aggregator model. But in aggregator model, this platform player witnessed a problem.
उनको कंप्लेन आने लगी। तो ये कंप्लेन क्या थी कि डिलीवरी ऑफ द फूड बाय द रेस्टोरेंट पार्टनर मोस्ट ऑफ द टाइम ये डिलीवरी पे नहीं होता था, ये टाइमली डिलीवर नहीं होता था, और या तो क्वालिटी इश्यू होता था। ये प्रॉब्लम की वजह से डिलीवरी प्लेयर्स ने लास्ट माइल डिलीवरी देना स्टार्ट किया। वो ये सब इशू को टेक केयर कर सके, एंड दिस मॉडल इज कॉल्ड फुल स्टैक मॉडल, राइट। नाउ इन अगर मैं बात करूं लास्ट दो से दो पॉइंट टू एंड टू एंड हाफ ईयर में, वी हैव सीन दैट देर इज अ न्यू कॉन्सेप्ट विच इज गेनिंग अट्रैक्शन। दिस कॉन्सेप्ट इज एग्जैक्टली अपोजिट ऑफ डाइनिंग आउट, वेयर देर इज नो टेबल एंड चेयर सेटअप। यहां पे छोटा सा किचन होता है जहां खाना प्रिपेयर होता है, एंड यहां पे सिर्फ डिलीवरी या टेक अवे का ही ऑप्शन होता है। टू साइट एन एग्जाम्पल फॉर थोज यू नो, फासोज इज अ वेरी गुड एग्जाम्पल ऑफ क्लाउड किचन विच इज फेमस एंड अवेलेबल इन सूरत ऑल्सो। सो द चांसेस इन बिजनेस मॉडल विच वी जस्ट सॉ ऑन द प्रीवियस साइड, वी आर टू डिफिकल्ट फॉर मेनी फूड टेक प्लेयर्स टू हैंडल। Therefore, this very high failure rate resulted in industry consolidation. As Charles Darwin says, only the fittest will survive. So some of the example who could not fight with the storm were, Tasty Khana started in 2007 and shut down their business in 2014. Another example was Just Eat, who is started in 2008 and shut down in 2015. Similarly, Food Panda gained a lot of attraction during its operation and got acquired by Ola in 2017 and eventually shut down in 2019. To cite a very recent example, Uber Eats was started in 2017 and was acquired by Zomato in 2020. Right. So now, since this industry has evolved and fittest players in all the countries has emerged over the period, we are seeing two or three players dominate the market in every geography, right? So ab players to mil gaye hain, but kya ye industry mein itna growth opportunity bhi bacha hai? So as we are seeing in the above chart, it is clearly visible that globally, this industry is expected to clock double-digit growth in coming 5 years. That is 18% CAGR from $100 billion to $230 billion in 2025. If I convert this into Indian rupees, then this industry is currently valued at 7,20,000 crore in 2020, which is expected to reach at 16,56,000 crore. तो क्या ये ट्रेंड जो अपने ने देखा इतनी ग्रोथ है वो इंडिया में भी इतनी विजिबल है क्या? तो इंडिया की मार्केट साइज की अगर मैं बात करूं तो इंडिया का मार्केट साइज भी अभी 27,000 करोड़ है, विच इज एक्सपेक्टेड टू क्लॉक एट 67,000 करोड़ इन 2025, अ केगर ऑफ 20% इन द कमिंग 5 ईयर थैंक्स टू जियो एंड स्मार्टफोन्स। इंडिया इज एक्सपेक्टेड टू क्लॉक डबल डिजिट ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ यूजर बेस। राइट साइड का जो चार्ट है, इंडिया इज एक्सपेक्टेड टू क्लॉक डबल डिजिट ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ यूजर बेस एंड विच इज एक्सपेक्टेड टू रीच एट 50 मिलियन ऐप यूजर्स इन इंडिया फ्रॉम द प्रेजेंट 23 मिलियन, ग्रोइंग एट अ केगर ऑफ 17%। यही मैं इंडस्ट्री ऑर्डर्स पर मंथ की बात करूं तो दैट आर एक्सपेक्टेड टू ग्रो एट 20% इन कमिंग 5 ईयर्स, जहां अभी का जो ग्रोथ रेट है दैट इज 75 मिलियन ऑर्डर पर मंथ इज एक्सपेक्टेड टू रीच एट 190 मिलियन ऑर्डर्स पर मंथ इन 2025। तो एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, दिस इंडस्ट्री हैज बीन कंसोलिडेटेड ओवर लास्ट 5-8 ईयर्स, एंड नाउ इफ वी सी दिस आर द प्लेयर्स हु हैव सर्वाइव एंड थ्राइव। And actually, if we see in the last 2-3 years, there is no new players has emerged except Amazon. While if we see there are many global players like Uber Eats and Delivery Hero has tried but could not able to scale up well and execute properly in the Indian market. Sorry.
would Amazon will do it or would Amazon can do it? Time will tell. पर इससे पहले जिसने लास्ट 10-12 साल में ये इंडस्ट्री में सर्वाइव किया है, लेट्स डिस्कस दैट, Zomato. तो Zomato की स्टोरी कैसे स्टार्ट हुई है? तो Zomato स्टार्टेड इन ऑफिस ऑफ बेन एंड कंपनी इन दिल्ली, जहां पे Zomato के फाउंडर्स दीपेंद्र गोयल एंड पंकज चड्डा यूज टू वर्क टूगेदर. वॉट दे सॉ इज ड्यूरिंग द लंच टाइम इतनी बड़ी लाइन की कतार होती थी फूड कैंटीन के बाहर, एंड लोग घंटों वेट किया करते थे अपना नंबर आने के लिए. फिर वो ऑर्डर देते थे एंड बाद में हाफ एन आवर, वन आवर एंड कभी कभी तो उससे भी ज्यादा टाइम लग जाता था ऑर्डर आने में. दिस इज द टाइम व्हेन दे सॉ दिस इज द अपॉर्चुनिटी एंड द आइडिया कम्स एंड दे स्टार्टेड फूड डिलीवरी, दैट इज फॉर इन द नेम ऑफ फूडी बे, जो आज के टाइम पे Zomato के नाम से जाना जाता है. तो वो टाइम पे दे यूज टू स्कैन ऑल मेन्यू आइटम्स ऑफ द रेस्टोरेंट एंड वो अपनी वेबसाइट पे जाकर उसको लिस्ट करते थे. देखते ही देखते दे हैव विटनेस ह्यूज सर्ज इन देयर ट्रैफिक एंड दे डिसाइडेड टू लॉन्च देयर वेबसाइट ओपन टू द पब्लिक फोरम. दे बिगेन देयर रेस्टोरेंट लिस्टिंग फ्रॉम दिल्ली एनसीआर ऑन देयर पोर्टल एंड क्विकली एक्सपांडेड टू न्यूयॉर्क, अदर सिटीज लाइक कोलकाता एंड मुंबई. तो जैसे कि वो लोग न्यू सर्विसेज में एक्सपांड करते गए, दे डिसाइडेड टू चेंज द नेम फ्रॉम फूडी बे टू Zomato इन नवंबर 2010. एंड जो ये रीब्रांडिंग का डिसीजन है वो दीपेंद्र गोयल को आया कि मेरे को सिर्फ फूड इंडस्ट्री में नहीं रहना है और फूड खाली फूड के नाम से नहीं जाना चाहता हूं मैं. सो क्या कहना है दीपेंद्र गोयल का, उनसे खुद से ही सुन लेते हैं. सो दीपेंद्र गोयल ने क्या बोला कि एज अ प्रोडक्ट दे वांट टू इवॉल्व इनटू अ रिकमेंडेशन ऐप दैट सजेस्ट बेस्ट प्लेसेस टू ऑर्डर फ्रॉम होम डिलीवरी टू एंड टू डाइनिंग आउट. ही सेज उसको लॉन्गर टर्म में दे वॉन्ट टू आंसर where should we go for dining out, for food and for anything, for the food space. So they don't want to restrict themselves as a food website. And ek aur reason tha jo inhone cite kiya, that is overstepping of eBay when they start accepting online food system or online payments. Right. Now, one fine day in 2010, दीपेंद्र गोयल को एक मेल आता है फ्रॉम नन अदर देन मिस्टर संजीव बिगचंदानी. लेट मी गिव यू अ ब्रीफ अबाउट कि संजीव बिगचंदानी कौन है. तो संजीव बिगचंदानी इज अ इंडियन बिजनेसमैन हु इज द फाउंडर एंड एग्जीक्यूटिव वाइस चेयरमैन ऑफ इन्फो एज विच ओन्स naukri.com एज वेल एज द को फाउंडर ऑफ अशोका यूनिवर्सिटी. ही इज गिवन अ पद्मश्री अवार्ड, the fourth highest civilian award in India in January 2020. Sanjeev and Hitesh Oberoi is a co-founder of InfoEdge. They regularly use website of Foodie Bay to discover and order from restaurants in Delhi. So, jab wo log ye website use kar rahe the, they love the concept. And unhone socha ki jisne ye bana hai, wo team se वो लोग बात करना चाहेंगे एंड वॉन्टेड टू नो आर दे लुकिंग फॉर इन्वेस्टर्स और नॉट. बिगचंदानी वेबसाइट पे गए, उन्होंने दीपेंद्र गोयल का नाम देखा वो वेबसाइट पे एंड बाय डूइंग गूगल सर्च उनको ईमेल आईडी मिल गई दीपेंद्र गोयल की. फिर उन्होंने ईमेल सेंड किया दीपेंद्र को सेइंग, हाय आई यूज योर वेबसाइट एंड वी आर फ्रेंड्स. If you are looking to raise money, contact us. कितना direct message किया, isn't it? While other side की मैं बात करूं तो दीपेंद्र गोयल ने 24 घंटे में reply किया. वो लोग within 48 hours वो लोग मिले and within 72 hours तो ये deal ही close हो गई. तो on July 2010, Zomato received an investment of ₹4.7 crore from InfoEdge. So while many will say Info has done a great job,
यस ऑफ कोर्स नो डाउट अबाउट इट, बट ये जब खुद मिस्टर संजीव बिकचंदानी से पूछा गया तो उन्होंने बोला कि इट्स नॉट जोमेटो जिसकी डेस्टिनी हैज चेंज, बिकॉज जोमेटो को उनसे नहीं तो किसी और से फंडिंग मिल जाती एंड स्टोरी ऑफ जोमेटो रिमेन मोर ऑर लेस सेम, पर ये मेल से इन्फो एच की डेस्टिनी चेंज हो गई है. कमिंग दिस वर्ड्स फ्रॉम द वेल रिनाउंड बिजनेसमैन इज रियली स्पीक्स अ लॉट अबाउट द कंपनी एंड द प्रमोटर, राइट? So from being a nowhere company to a 50,000 crore enterprise, Zomato has navigated through ups and downs and built a good wealth for their shareholders. The name you just see are some popular venture capitalists and private equity players. Just to give you, InfoEdge has made more than 77x return from its total equity investment of rupees 144 crore in last 12 years. On Feb 2019, company was valued at $2.8 billion, which in the latest round of funding in Feb 2021, ये valuation $5.4 billion का हो गया. इसको मैं convert करूँ Indian rupees में तो 40,240 crore का ये company valued था वो time पे. Now, you all must be wondering कि एक 8-10 साल पुरानी कंपनी को इतनी वैल्यूएशन कोई कैसे दे सकता है, राइट? द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज द स्केल विच द कंपनी हैज बीन एबल टू अचीव इन सच अ शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम. आई हैव ट्राइड टू शोकेस दिस इनक्रेडिबल स्केल विद द हेल्प ऑफ फ्यू फैक्ट्स विच दीपेंद्र गोयल हैज शेयर्ड इन द टाइमलाइन, इन द ट्विटर टाइमलाइन फ्रॉम इन द विच दीपेंद्र गोयल हैज शेयर्ड देयर टाइमलाइन इन द ट्विटर टाइमलाइन. Some of these is 3,200 orders per minute they are delivering. 2,716 biryani just delivered in 5 minutes. 170 pizza orders in a second. And in the New Year Eve, company clocked rupees 75 crore in one single day. Please take a note that all this tweet talk about a particular point in time. So after seeing this, the massive scale that Zomato has been able to achieve, let's dwell more into Zomato's business. So company was founded in 2008 as a foodie bay. They changed the name Zomato in 2010. From there, Zomato has continuously expanded business activity like restaurant discovery to table reservation to food delivery to Hyperpure and to the latest entry into nutrition supplements. So now let's understand these businesses one by one. So this company at this point of time deals into these four segments. Starting from the top left, food delivery, dining out, Hyperpure and Zomato Pro. Let's discuss this segment in much detail way. हर एक सेगमेंट को थोड़ा और अंदर जाके समझते कि क्या है हर एक सेगमेंट के अंदर. सो फूड डिलीवरी सेगमेंट, जैसा कि आप सबको पता है, ये इकोसिस्टम में तीन पार्टीज इन्वॉल्व है. दैट इज कस्टमर्स हु ऑर्डर्स फूड, रेस्टोरेंट्स वेयर कस्टमर्स ऑर्डर्स फूड एंड डिलीवरी पार्टनर्स पिकअप फूड, एंड डिलीवरी राइडर्स जो ऑर्डर डिलीवर करते हैं कस्टमर्स को. ये स्लाइड में मैं आपसे ये बात करना चाहता हूं कि कौन सी पार्टी को क्या मिलेगा एंड कौन सी पार्टी को क्या देना है. स्टार्टिंग विद कस्टमर, दे हैव टू पे ऑल द कॉस्ट अटैच फ्रॉम मेकिंग फूड डिलीवरी एंड टू देयर टू डिलीवर ऑर्डर एट देयर डोर स्टेप. आप देख रहे होंगे कस्टमर्स के आगे 1, 2, 3, 4 लिखा हुआ है, राइट? उसमें से जो पहला है इज द कॉस्ट ऑफ फूड आफ्टर गिविंग डिस्काउंट, जो दूसरा है दैट इज डिलीवरी चार्जेस, जो तीसरा है दैट इज पैकेजिंग चार्जेस, एंड जो चौथा है दैट इज टिप्स इफ कस्टमर वांट टू पे टू द डिलीवरी पार्टनर्स. यहां पे लेट्स अज्यूम दो तरह से ऑर्डर होते हैं, या तो ऑनलाइन या तो कैश ऑन डिलीवरी. तो लेट्स अज्यूम कि ऑनलाइन पेमेंट हुआ है एंड मनी रिसीव्ड बाय जोमेटो.
तो जो पैसा जोमेटो को मिलता है उसमें से जोमेटो अपने पास जो कमीशन उनको रेस्टोरेंट से मिलने वाला है वो रेस्टोरेंट्स वो कमीशन वो अपने पास रख लेता है, जिसको बोलते हैं कमीशन और टेक रेट। एंड जो बाकी का पैसा है वो आइदर रेस्टोरेंट पार्टनर और डिलीवरी राइडर्स में स्प्लिट कर देते हैं। अब डिलीवरी राइडर्स को क्या मिलता है? तो डिलीवरी राइडर्स को डिलीवरी चार्जेस मिलता है और टिप्स जो कस्टमर पे करता है, और एक जो डिलीवरी राइडर को मिलता है वो अवेलेबिलिटी फी। ना व्हाट इज अवेलेबिलिटी फी इज, हर एक डिलीवरी राइडर एक वो पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे डिलीवर करने के लिए रेडी होता है फूड फ्रॉम रेस्टोरेंट टू कस्टमर, उसको बोलते हैं अवेलेबिलिटी फी, जो कस्टमर रेस्टोरेंट डिलीवरी राइडर्स को पे करता है। वाइल रेस्टोरेंट पार्टनर को क्या मिलता है? तो रेस्टोरेंट पार्टनर को कॉस्ट ऑफ फूड और उसके जो नेसेसरी अदर चार्जेस है वो मिलते हैं। तो ये सारे चार्जेस को अपने विथ नंबर्स भी समझ लेते हैं, राइट? ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया। तो नंबर्स में मैं अगर आपसे बात करूं, तो जैसा कि हम तुमने बात की पहले वाली स्लाइड में, कस्टमर एप्लीकेशन के थ्रू ऑर्डर करता है उस, तो लेट्स अज्यूम कि ये कस्टमर को 381 रुपीज का ऑर्डर शो करता है, राइट? तो उसमें से जो 381 रुपीज है उसमें से मैं अगर ब्रेकअप करूं तो 350 रुपीज आर द कॉस्ट ऑफ फूड, डिस्काउंट फ्रॉम बोथ द पार्टीज स्टैंड एट 22 रुपीज, एंड देयरफॉर द नेट ऑफ द डिस्काउंट दिस वैल्यू रिमेन्स 328 रुपीज। फिर जीएसटी चार्जेस 16 रुपए है, पैकेजिंग कॉस्ट 5 रुपया है, एंड डिलीवरी फीस एंड टिप्स को मिलाऊं तो 32 रुपीज है। वाइल ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू में टिप्स इंक्लूड नहीं होता है, टिप्स आर डायरेक्टली पेड टू द डिलीवरी पार्टनर्स। अब ये 381 रुपीज जोमेटो को मिलता है उसमें से दे डायरेक्टली पास 32 रुपीज टू द डिलीवरी पार्टनर्स। जोमेटो उसमें से 63 रुपीज रिटेन करता है, जो जोमेटो खुद डिस्काउंट देता है 7 रुपीज, तो बच गया जोमेटो के पास 56 रुपीज। उसमें से अवेलेबिलिटी फी जो पहले प्रीवियस स्लाइड में अपने ने बात की वो डिलीवरी पार्टनर को पे करता है वो 18 रुपए है, तो जोमेटो के हाथ में एट द एंड 38 रुपीज बच जाते हैं। वाइल रेस्टोरेंट्स रिसीव इन टोटल 293 रुपीज। अब ये 293 रुपीज में क्या क्या इंक्लूड होता है? तो कॉस्ट ऑफ फूड सब्ट्रैक्टिंग उनको जो रेस्टोरेंट ने डिस्काउंट दिया और जो कमीशन जोमेटो को मिला है, जीएसटी चार्जेस एंड पैकेजिंग कॉस्ट जो 21 रुपीज है, राइट? सो आई होप नाउ इट्स क्लियर टू ऑल ये एग्जाम्पल के साथ। सो नाउ टॉकिंग अबाउट एक्टिव रेस्टोरेंट पार्टनर इन डिलीवरी बिजनेस दैट स्टैंड एट 1,32,769, ग्रोइंग एट ए केगर ऑफ 108%। सिमिलरली डिलीवरी पार्टनर इज ग्रोइंग एट 172% इन द सेम पीरियड, करेंटली स्टैंड एट 1,61,637। नेक्स्ट सेगमेंट की बात करें तो नेक्स्ट सेगमेंट इज अ डाइनिंग आउट। अब ये डाइनिंग आउट क्या इंक्लूड्स करता है? तो रेस्टोरेंट ढूंढना, टेबल बुकिंग करना, ऑनलाइन पेमेंट करना, एंड यहाँ पे वी कैन राइट रिव्यूज एंड अपलोड फोटोज एज वेल। सो एज ऑन दिसंबर 2020 3,50,174 एक्टिव रेस्टोरेंट्स आर लिस्टेड इन द प्लेटफॉर्म, व्हिच मेक्स जोमेटो द लार्जेस्ट ऑनलाइन फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म इन इंडिया। अगर मैं बात करूं तो 12.2 मिलियन ऑर्डर्स और टेबल रिजर्वेशंस हुए हैं विद इन ईयर इन फाइनेंशियल ईयर 20। 157 मिलियन यूनिट ऑफ कस्टमर्स जनरेटेड कंटेंट वॉज ऑन देयर इन द प्लेटफॉर्म, विच मेक्स जोमेटो द लार्जेस्ट फूड फोकस रेस्टोरेंट लिस्टिंग एंड रिव्यू प्लेटफॉर्म इन टर्म्स ऑफ कस्टमर बेस इन इंडिया। अगर मैं फिस्कल 2020 की बात करूं तो 8,064 रेस्टोरेंट पार्टनर पेड फॉर एडवर्टाइजमेंट सेल्स प्रोडक्ट इन इंडिया। तो करेंटली कंपनी मोनिटाइज द डाइनिंग आउट ऑफरिंग थ्रू एडवर्टाइजमेंट सेल्स, एंड वाइल अदर अदर एवेन्यूज लाइक टेबल रिजर्वेशन एंड डाइनिंग आउट वो नहीं कर रही है कंपनी। नेक्स्ट सेगमेंट की मैं बात करूं दैट इज हाइपर प्योर। नाउ हाइपर प्योर इज अ
फार्म टू फॉर्क सप्लाईज ऑफरिंग फॉर रेस्टोरेंट्स इन इंडिया, जिसके प्रोडक्ट कैटेगरीज इंक्लूड फ्रूट्स, वेजिटेबल, डेयरी प्रोडक्ट्स, ग्रोसरी, फ्रोजन फूड्स एंड पैकेजिंग मटेरियल एंड किचन एसेंशियल। कुल मिला के सारे आइटम्स जो एक रेस्टोरेंट या होटल ओनर्स को चाहिए होता है टू मेक फूड्स। इंपॉर्टेंट पॉइंट टू नोट हियर इज हाइपरप्योर हेल्प्स कंपनी इंक्रीज एंगेजमेंट विद रेस्टोरेंट पार्टनर ऑन द प्लेटफॉर्म एंड इन टर्न रिटेन एंड ग्रो लॉयल्टी विद देम। अभी ये सर्विसेज कुछ स्पेसिफिक जगह ही स्टार्ट हुई है, लाइक बेंगलोर, दिल्ली एनसीआर, मुंबई, पुणे, चंडीगढ़ एंड हैदराबाद, जहां पे 6,000 रेस्टोरेंट आर द पार्टनर एज ऑन दिसंबर 2020, विच इज ग्रोइंग एट अ केगर ऑफ 251%। एंड आगे चल के वी विल सी दिस सर्विसेज रोल आउट एट मेनी प्लेसेस इन इंडिया। नेक्स्ट सेगमेंट की अगर मैं बात करूं, जो कि जिसका नाम है जोमेटो प्रो, तो जोमेटो प्रो इज अ एक्सक्लूसिव पेड मेंबरशिप प्रोग्राम जहां पे कस्टमर को एक फ्लैट डिस्काउंट मिलता है फ्रॉम सिलेक्टेड रेस्टोरेंट पार्टनर्स अक्रॉस बोथ फूड डिलीवरी एंड डाइनिंग आउट ऑफरिंग। दिस बिजनेस इज सेम लाइक अमेजॉन प्राइम, जहां पे अपने को एक अमाउंट पे करते हैं, उसकी वजह से अपने को कंटेंट मिलता है, फास्टर डिलीवरी मिलता है और म्यूजिक मिलता है। उसी तरह से प्रो मेंबर को फास्टर डिलीवरी मिलता है, डिस्काउंट मिलता है इन एवरी ऑर्डर एंड दे गेट बेनिफिट इन डाइनिंग आउट एज वेल। वाइल फॉर रेस्टोरेंट कंपनी हेल्प्स टू इंक्रीज देयर विजिबिलिटी। तो कस्टमर बेस जो है प्रो मेंबर का ये बिजनेस में द प्रोग्राम, तो इट इज नाउ करेंटली स्टैंड एट 1.4 मिलियन, विच इज ग्रोइंग एट अ केगर ऑफ 216%। और प्रो रेस्टोरेंट पार्टनर की अगर मैं बात करूं, दैट स्टैंड एट 25,350। नाउ रिसेंटली कंपनी ने एक नया सेगमेंट स्टार्ट किया है इन 2021, तो ये सेगमेंट कंपनी को बहुत बड़ा नजर आ रहा है बिकॉज ऑफ COVID-19 पैंडेमिक हैज कॉज द वर्ल्ड एंड एज वेल एज पीपल इन इंडिया। सो कंपनी क्या बोल रही है, कंपनी सेइंग विद इंक्रीजिंग बिजी लाइफस्टाइल, राइजिंग पेशेंट अवेयरनेस, बॉडी इमेज कंसिडरेशन एंड पिल फेटिग, दे हैज बीन अ राइज इन द डिमांड फॉर न्यूट्रास्यूटिकल इन इंडिया, विच इज एक्सपेक्टेड टू रीच एट $8.5 बिलियन इन 2022, विच इज $2.8 बिलियन इन 2015। तो अब ये सब सेगमेंट्स तो अपने ने डिस्कस कर लिए, अब ये सेगमेंट्स के बिजनेस मॉडल क्या है और रेवेन्यू मॉडल क्या है, क्या कॉस्ट ड्राइवर है। तो लेट्स स्टार्ट विथ फूड डिलीवरी। अब फूड डिलीवरी बिजनेस मॉडल का रेवेन्यू मॉडल क्या है, ट्रांजेक्शन बेस्ड मॉडल। अब ट्रांजेक्शन बेस्ड मॉडल क्या होता है, लेट्स अज्यूम कि मैंने ऑर्डर किया, डिलीवरी गाय ने वो ऑर्डर डिलीवर किया, तो जो ये एक जो ट्रांजेक्शन कंप्लीट हुआ उसको ट्रांजेक्शन मॉडल बोलते हैं। एडवर्टाइजमेंट मॉडल क्या हुआ, तो एडवर्टाइजमेंट में जहां रेस्टोरेंट पार्टनर्स पे टू दिस प्लेटफॉर्म टू एनहांस देयर विजिबिलिटी। अब ये बिजनेस के रेवेन्यू ड्राइवर्स क्या है, तो ये बिजनेस के रेवेन्यू ड्राइवर्स क्या है, हर एक महीने में कितने मंथली ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, क्या ऑर्डर फ्रिक्वेंसी है, क्या अमाउंट है ऑर्डर का, एवरेज ऑर्डर वैल्यू। अब यहां पे ये प्लेटफॉर्म को क्या मिलता है, तो ये प्लेटफॉर्म को कमीशन मिलता है फ्रॉम रेस्टोरेंट पार्टनर एंड रेस्टोरेंट पार्टनर्स आल्सो पे एडवर्टाइजमेंट फी टू दिस प्लेटफॉर्म। अब कॉस्ट डिलीवरी की मैं बात करूं, कॉस्ट ड्राइवर्स क्या है, तो दो इंपॉर्टेंट कॉस्ट है, डिलीवरी कॉस्ट जो कि एक डिलीवरी राइडर अपने को ऑर्डर पहुंचाता है, दैट इज, एंड डिस्काउंट एंड मार्केटिंग स्पेंड। तो अपने ने सबने देखा है कि पहले दिस प्लेटफॉर्म यूज टू पे हैवी डिस्काउंट एंड यूज टू वो लोग ज्यादा मार्केटिंग करते थे अपने प्रोडक्ट टू एनहांस देयर ब्रांड, टू एनहांस देयर विजिबिलिटी, राइट। तो ये मेजर दो कॉस्ट थे फूड डिलीवरी के। अब अगर मैं डाइनिंग आउट की बात करूं, तो डाइनिंग आउट का रेवेन्यू मॉडल है एडवर्टाइजमेंट, जहां रेस्टोरेंट पे एज सेम लाइक जो फूड डिलीवरी में है, रेस्टोरेंट पे टू एनहांस देयर विजिबिलिटी इन द प्लेटफॉर्म। इसके रेवेन्यू ड्राइवर्स की बात करूं, तो मंथली एक्टिव यूजर्स। अब मंथली एक्टिव यूजर क्या होता है, कि एक महीने में कितने लोगों ने खाली जोमेटो का ऐप खोला है एंड सर्व किया है, दैट इज मंथली एक्टिव यूजर। और रेस्टोरेंट पार्टनर्स पेइंग फॉर एडवर्टाइजमेंट एंड सेल्स प्रोडक्ट, राइट। अब इसका कॉस्ट ड्राइवर क्या है, सेल्स टीम।
तो ये बिजनेस को एक्सपांड करने के कुछ सेल्स टीम चाहिए होगी, तो ये इसका कॉस्ट ड्राइवर हो गया है। तीसरा सेगमेंट की अगर मैं बात करूं तो B2B सप्लायर्स, इसका रेवेन्यू मॉडल सेम है फूड डिलीवरी जैसा, दैट इज ट्रांजेक्शन मॉडल। अब ट्रांजेक्शन मॉडल इसमें भी क्या हुआ कि रेस्टोरेंट एक ऑर्डर करता है, वो रेस्टोरेंट को वो लोग ऑर्डर डिलीवर करते हैं, दैट इज सेम इन ट्रांजेक्शन मॉडल। इसके भी सेम तीन रेवेन्यू ड्राइवर्स है, कितने रेस्टोरेंट पार्टनर है, क्या ऑर्डर है रेस्टोरेंट ने, क्या ऑर्डर प्लेस किया है, कितनी क्या ऑर्डर फ्रिक्वेंसी है। इसका जो कॉस्ट ड्राइवर है वो लोग इसका जो कॉस्ट ड्राइवर वो है परचेज ऑफ स्टॉक इन ट्रेड, दैट इज कॉस्ट ऑफ गुड्स जो ये लोग परचेज करते हैं टू सेल द प्रोडक्ट टू द रेस्टोरेंट पार्टनर्स। नाउ चौथा सेगमेंट है जोमेटो प्रो। तो जोमेटो प्रो का रेवेन्यू मॉडल है सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल। अब सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल अपने ने सबने सुना जो अमेजोन प्राइम का मॉडल है, राइट, जहां पे कुछ मिनिमल कॉस्ट लगती है टू गेट बेनिफिट, यहां पे भी सेम है। अब यहां पे रेवेन्यू ड्राइवर्स क्या है, पहला है मेंबरशिप फीस एंड दूसरा है प्रो मेंबर्स, कि मेंबरशिप फीस की एक अमाउंट पे करेंगे और प्रो मेंबर जितने प्रो मेंबर इंक्रीज होंगे, एंड मार्केटिंग स्पेंड जो इसका कॉस्ट ड्राइवर है, क्योंकि आपको कस्टमर्स लाने हैं तो मार्केटिंग स्पेंड तो करनी पड़ेगी, तो ये उसका कॉस्ट ड्राइवर हो गया। नाउ एज वी हैव डिस्कस्ड, Zomato हैड 350,174 एक्टिव रेस्टोरेंट लिस्टिंग एंड Zomato 526 सिटीज में प्रेजेंट है और कंपनी के पास 157 मिलियंस का कस्टमर जनरेटेड कंटेंट है। सो ये जो कस्टमर जनरेटेड कंटेंट होता है, दैट इज फोटोज, वीडियोज, रिव्यूज, ये कंटेंट अट्रैक्ट करता है कस्टमर्स को, एंड जिसकी वजह से ये प्लेटफॉर्म ऑर्गेनिकली कस्टमर्स लेके आता है। अगर मैं बात करूं इन ये लास्ट 9 मंथ में, तो ये Zomato ने 70% जो उसके कस्टमर्स न्यूली एक्वायर्ड किया है दैट इज ऑर्गेनिकली, एंड उन्होंने कुछ पेड एडवर्टाइजमेंट नहीं किया। तो कंटेंट फ्रॉम कस्टमर्स एंड रेस्टोरेंट पार्टनर्स इन द प्लेटफॉर्म लीड टू अ वर्चुअल साइकल्स ऑफ मोर न्यू कस्टमर एक्विजिशन, मीनिंग ज्यादा कस्टमर आते हैं प्लेटफॉर्म पे, जिसकी वजह से नंबर ऑफ फूड्स ऑर्डर विल इंक्रीज। यह देख के ज्यादा रेस्टोरेंट वाले आते हैं प्लेटफॉर्म पे, विच इंक्रीज द चॉइसिस अवेलेबल टू कस्टमर्स। फाइनली अगर ज्यादा फूड डिलीवरी होती है उसकी वजह से डिलीवरी कॉस्ट रेड्यूस होता है, जिसकी वजह से कंपनी कैन रेड्यूस द प्राइजेस फॉर कस्टमर एंड दिस लीड टू मोर फूड डिलीवरी ऑर्डर्स। सो ऑल इन ऑल फूड सर्विसेज अप्रोच मेक्स कंपनी द मोस्ट यूनिक फूड सर्विस प्लेटफॉर्म ग्लोबली, कंबाइनिंग डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स लाइक येल्प, डोडैश एंड ओपन टेबल इन ए सिंगल मोबाइल ऐप, जिसकी वजह से ये जो नेटवर्क इफेक्ट है वो इंक्रीज होता है एंड स्टिकीनेस एंड लॉयल्टी ऑफ बोथ कस्टमर एंड रेस्टोरेंट इंक्रीज होता है, एंड दिस लीड टू इंटरलिंक्ड वर्चुअल साइकिल, राइट। नाउ ये नेटवर्क इफेक्ट की वजह से पीपल स्पेंड मोर टाइम ऑन द ऐप, जिसकी वजह से लोगों का फूड ऑर्डर करने का रेट बढ़ गया है। सो ऑल कस्टमर हु प्लेस देयर फर्स्ट ऑर्डर ऑन देयर प्लेटफॉर्म इन अ गिवन फिस्कल ईयर एज कलेक्टिवली इंक्रीज देयर स्पेंड ऑन प्लेटफॉर्म। एग्जाम्पल की मैं बात करूं, अगर अपने देखे फिस्कल 2017 में, तो जहां पे फिस्कल 2017 जो पहला साल था वहां पे कस्टमर अगर एक ऑर्डर करता था तो आने वाले 3 साल में वो एक ऑर्डर इंक्रीज होके 3 ऑर्डर पे पहुंच गया है, राइट, विच मीन्स ये नेटवर्क इफेक्ट एंड ज्यादा टाइम प्लेटफॉर्म पे स्पेंड करने की वजह से कस्टमर स्टिकीनेस एंड बाइंग पावर बोथ आर इंक्रीज, राइट। अब ये तो अपने ने बात कर ली, राइट, जहां मैं सारे सेगमेंट्स भी हो गए, फूड डिलीवरी बिजनेस क्या क्या इंक्लूड करता है, अब उसके सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू क्या है। सो प्लेटफॉर्म ये जो फूड डिलीवरी बिजनेस है, दैट फूड डिलीवरी बिजनेस इंक्लूड्स डिलीवरी ट्रांजेक्शन चार्जेस एंड प्लेटफॉर्म चार्जेस। अब प्लेटफॉर्म चार्जेस क्या होता है, तो प्लेटफॉर्म चार्जेस आर द चार्जेस कलेक्टेड फ्रॉम रेस्टोरेंट पार्टनर्स और द डिलीवरी पार्टनर्स टू यूज देयर एप्लीकेशन। डाइनिंग आउट क्या होता है, तो डाइनिंग आउट बिजनेस इंक्लूड एडवर्टाइजमेंट एंड सब्सक्रिप्शन चार्जेस कलेक्टेड फ्रॉम द Zomato प्रो मेंबर। B2B हाइपर प्योर बिजनेस जो हमने बात की पहले, दैट इंक्लूड ट्रांजेक्शन सर्विसेज प्रोवाइडेड टू द
restaurant or the hotel partners. Now, since we have already discussed every segment of the company in detail, let's see कि ये business segment में क्या growth है और क्या contribution रहा है ये business का. So, giving you an example, saying मतलब delivery transaction जो है वो last 2018 से 2020 तक 136% से grow हो रहा है. Dining out business 90% से grow हो रहा है. Same hyper pure and platform services भी increase हो रही है platform पे. तो all in all ये revenue जो है वो 136% से increase हो रहा है. और December 20 में उनको मार पड़ी because of बहुत सारी जगह places बंद थी जहां पे delivery allowed नहीं थी because of pandemic. अगर मैं segmental contribution की बात करूं तो delivery transaction सबसे बड़ा segment है, that is command 70% right now. Dining out 15%, hyper pure increase हो रहा है क्योंकि ये business 2019 में ही start हुआ था and अभी 9-10% पहुंच गया एंड इट इज एक्सपेक्टेड ये आगे जाके और ग्रो करेगा. प्लेटफॉर्म सर्विसेज बिजनेस भी इंक्रीज हो रहा है. पहले क्या होता था, कंपनी रेस्टोरेंट एंड डिलीवरी पार्टनर्स से प्लेटफॉर्म यूज करने के कोई चार्जेस नहीं लेती थी, अब ये चार्जेस लेने लगी है. बट इन द लास्ट 9 months बिकॉज ऑफ पेंडेमिक ये चार्जेस और मेलो डाउन ही हुए है वापिस. तो वापिस जब चीजें नॉर्मलाइज होगी तब अपने ये वापिस ये जो चार्जेस है जो सेगमेंट है रेवेन्यू उसको इंक्रीज होते हुए दिखेंगे. नाउ टॉकिंग अबाउट द कॉस्ट, तो रेवेन्यूज तो अपने ने बात कर ली कि क्या रेवेन्यूज है, क्या सेगमेंट है. कॉस्ट जानना भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है. तो कॉस्ट में चार चीजें हैं, एडवर्टाइजमेंट, आईटी, आउटसोर्स सपोर्ट कॉस्ट एंड एम्प्लॉय. हर एक कॉस्ट को हम थोड़ा इन डिटेल समझते हैं और उसके नंबर्स पे भी बात करते हैं. तो एडवर्टाइजमेंट, एज वी ऑल नो, कंपनी मेड सिग्निफिकेंट इन्वेस्टमेंट इन मार्केटिंग एंड प्रमोशन टू एक्सेलरेट कस्टमर एडॉप्शन ऑफ फूड डिलीवरी इन इंडिया एंड टू प्रमोट ब्रांड. बट 2020 में इफ वी सी वाइल इन द नंबर ऑफ एडवर्टाइजमेंट कॉस्ट, ये जो कॉस्ट है वो सिग्निफिकेंटली रेड्यूस हो गया है डिसम्बर 2020 में. राइट क्यों हुआ है? क्योंकि जैसे हमने बात की, कंपनी ने डिस्काउंट देने मार्केटिंग स्पेंड्स वो कम कर दिया है. राइट, आईटी एंड सर्वर कॉस्ट मोर और लेस रिमेन सेम. और आईटी एंड सर्वर कॉस्ट एक्चुअली होता क्या है, एप्लीकेशन को अप टू डेट रखने के लिए कंपनी कीप एडिंग न्यू फीचर्स एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड. राइट, आउटसोर्स सपोर्ट कॉस्ट क्या होता है? तो आउटसोर्स सपोर्ट कॉस्ट इज द अवेलेबिलिटी फी पेड टू द डिलीवरी पार्टनर जो हमने बात किया, एंड कॉस्ट रिलेटेड टू कॉल सेंटर्स. एज वी सी दैट ये कॉस्ट भी रिड्यूस हुआ है दिसंबर 20 में. क्यों रिड्यूस हुआ है? क्योंकि पहले क्या होता था, डिलीवरी चार्जेस आर बॉर्न बाय द दिस कंपनीज, जोमेटो खुद से बॉर्न करते थे. बट ये डिलीवरी चार्जेस अब कस्टमर्स से लेने लग गए हैं. राइट, एम्प्लॉय कॉस्ट क्या होता है? एम्प्लॉय कॉस्ट आर नथिंग बट सैलरीज, वेजेस एंड बोनस टू एम्प्लॉयज. और ये मोर और लेस सेम ही रहा है लास्ट 3-4 साल की अगर मैं बात करूं तो. अब परचेज ऑफ स्टॉक इन ट्रेड क्या होता है? परचेज ऑफ स्टॉक इन ट्रेड प्राइमरी इंक्लूड्स एक्सपेंस इनकर्ड फॉर द परचेज ऑफ B2B प्लेयर फॉर हाइपर प्योर. राइट, अब कुछ ये तो थे सारे अपने रेवेन्यू एंड कॉस्ट. अब की पैरामीटर्स क्या होते हैं ये बिजनेस में? तो अगर मैं की पैरामीटर्स की बात करूं तो ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू की पैरामीटर है, नंबर ऑफ ऑर्डर्स की पैरामीटर है. तो ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू एक्चुअली होता क्या है? तो ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू क्या होता है कि जो आगे की स्लाइड में हमने जो एग्जांपल देखा था फूड डिलीवरी का, कि जो कॉस्ट कस्टमर बियर करता है और जो कॉस्ट कस्टमर को अपफ्रंट दिखता है, दैट इज द कॉस्ट. और उसको सबको कंबाइन करें, हर एक कस्टमर को एक साल में कितना हुआ है, तो वो साल का ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू होता है. तो वो इंक्रीज हो रहा है 190% से 2018 से 2020 तक. एंड दिसंबर में बिकॉज ये पेंडेमिक की वजह से ये डिक्रीज हो गया है. एंड राइट नाउ इट स्टैंड एट रफली 6,200 ऑड करोड़. नंबर ऑफ ऑर्डर्स की मैं बात करूं, साल में कितने नंबर ऑफ ऑर्डर्स होते हैं, तो साल में 440 करोड़ ऑर्डर होते थे 2020 में, वो दिसंबर में गिर के 15 करोड़ हो गए हैं. बट फिर भी ये नंबर ऑफ ऑर्डर्स आर इंक्रीजिंग एट 263%. एवरेज मंथली एक्टिव यूजर्स की बात करूं तो मंथली एक्टिव यूजर्स जैसे हमने बात किया प्लेटफॉर्म पे आके सर्व करते हैं, वो इंक्रीज हो रहे हैं 73% से.
और एवरेज मंथली ट्रांजेक्शन यूजर की मैं बात करूं तो कितना ट्रांजेक्शन हुआ है एक प्लेटफॉर्म पर। ट्रांजेक्शन हमने बात किया एक ऑर्डर डिलीवर करना, तो वो जो ट्रांजेक्शन हुआ है वो 245% से इंक्रीज हो रहा है। ये कुछ की पैरामीटर्स थे। अब मैं की मैट्रिक्स की बात करूं तो की मैट्रिक्स क्या होता है, एवरेज ऑर्डर वैल्यू। अब एवरेज ऑर्डर वैल्यू क्या होता है, ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू डिवाइड बाय नंबर ऑफ ऑर्डर्स, राइट। तो ये जब फिगर आता है उस वो पर ऑर्डर वैल्यू का फिगर आता है। तो पर ऑर्डर वैल्यू कितने से होती है कि 200 से 300 के बीच में होती है, पर दिसंबर 20 में ये ऑर्डर वैल्यू इंक्रीज हो गया, 400 तक पहुंच गया। क्यों पहुंच गया, क्योंकि क्या होता था पेंडेमिक से पहले लोग अकेले रहते थे, खुद के लिए ऑर्डर करते थे, और पेंडेमिक के टाइम पे लोग फैमिलीज में के साथ रहने लग गए, तो ये ऑर्डर फ्रीक्वेंसी जो ऑर्डर की साइज थी वो ऑर्डर की साइज बढ़ गई। अब डिलीवरी पर ट्रांजेक्शन कलेक्टेड फ्रॉम कस्टमर्स, जो मैंने पहले बात किया पहले कस्टमर्स से नहीं लिया जाता था, अब वो कस्टमर से लिया जा रहा है, वो अभी के टाइम पे 27 रुपए है। कमीशन रेट जिसको टेक रेट भी बोलते हैं वो 20 से 23% के बीच में रहता है। प्रो मेंबरशिप डिवाइड बाय मंथली ट्रांजेक्शन यूजर की अगर मैं बात करूं तो प्रो मेंबर डिवाइड बाय मंथली कितने ट्रांजेक्शन हुए एक महीने में, तो वो रिमेन एट 20 to 24% एंड इट इज एक्सपेक्टेड ये 24 से 30% के बीच में रहेगा। प्रो मेंबर टू मंथली एक्टिव यूजर्स की बात करूं तो वो कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रहा है। अब मंथली ट्रांजेक्शन यूजर्स डिवाइड बाय मंथली एक्टिव यूजर, भाई सर्व कर रहा है पर ट्रांजेक्शन कितना कर रहा है कोई, तो वो 20% का रेशियो है एंड इट इज एक्सपेक्टेड कि ये आगे जाके इंक्रीज होगा। अब दो जो मेजर इंपॉर्टेंट कॉस्ट थे, दैट इज आउटसोर्स सपोर्ट कॉस्ट पर ऑर्डर एंड एडवर्टाइजमेंट एंड सेल्स प्रमोशन पर ऑर्डर, तो इसकी मैं बात करूं तो आउटसोर्स सपोर्ट कॉस्ट भी दिसंबर 20 में डिक्रीज हो गया है, 23 रुपए हो गया है। क्यों हो गया है, क्योंकि डिलीवरी कॉस्ट जो होती थी वो अभी कस्टमर बियर कर रहे हैं, पहले ये लोग खुद से बियर करते थे। और एडवर्टाइजमेंट एंड प्रमोशन कॉस्ट की भी बात करूं तो वो भी कम हो गया है, 20 रुपए हो गया है अभी। क्यों हो गया है, क्योंकि मार्केटिंग स्पेंड कंपनी ने बंद कर दिया है, डिस्काउंट देने बंद कर दिए, ठीक है। सो नाउ इफ जैसे कि मैंने पहले बात किया, अगर हमने और देखे कि कंपनी ने कस्टमर डिलीवरी चार्जेस इंक्रीज कर दिए है एंड कंपनी है स्टार्टेड गिविंग लेस डिस्काउंट, जिसकी वजह से 9 मंथ में कंपनी कंट्रीब्यूशन लेवल पे प्रॉफिटेबल हो गई है। अब कंट्रीब्यूशन लेवल पे प्रॉफिट होने का मतलब क्या, कंट्रीब्यूशन लेवल क्या होता है, कंट्रीब्यूशन प्रॉफिट एंड लॉस मीन्स दैट व्हेन यू डिडक्ट द वेरिएबल एक्सपेंस ऑफ रनिंग अ बिजनेस फ्रॉम द रेवेन्यू, राइट। अब जैसे कि हमने ऑलरेडी देख लिया है कंपनी का कंट्रीब्यूशन लेवल पे प्रॉफिट करना स्टार्ट कर दिया है, तो लास्ट 3 क्वार्टर से अपने बात करें तो ये ट्रेंड्स जो है, अगर ये ट्रेंड कंटिन्यू रहती है तो वी विल सी प्रॉफिट कमिंग अप इन एबिट लेवल वेरी सून फॉर दिस कंपनीज। नाउ अपने ने सब समझ लिया है, राइट, बहुत कुछ डिस्कस कर लिया है, तो मैं थोड़ा सा समराइज करना चाहता हूं अभी कि क्या क्या डिस्कस किया अपने ने। तो नाउ सिंस इंडस्ट्री समझ ली है, कंपनी के बारे में काफी कुछ जान लिया है, लेट मी समराइज ऑल दोज पॉइंट्स फॉर यू। तो सबसे पहले 3 पार्टीज इन्वॉल्व होती थी, राइट, ये इकोसिस्टम में, कस्टमर, रेस्टोरेंट एंड डिलीवरी पार्टनर्स। अब कस्टमर्स, ये फूड टेक प्लेयर्स ने, अब ये फूड टेक प्लेयर्स ने क्या किया है, ये 3 पार्टीज की प्रॉब्लम सॉल्व की है, राइट। सिंपली लैंग्वेज में मैं कहूं तो ये प्लेटफॉर्म ने ऑनलाइन ऑर्डरिंग का प्रोसेस आसान कर दिया है अपने लिए, और बिकॉज ऑफ दिस ये टेक्नोलॉजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड मैनेजिंग लॉजिस्टिक एंड डिलीवरी पर्सन भी आसान हो गए हैं। जैसा कि हमने ऑलरेडी देखा, ये जो ऑर्डर ऑनलाइन होता है और जब चाहे तब मैं ऑर्डर कर सकता हूं और मेनू को देख सकता हूं, तो घर बैठे मैं कुछ भी ऑर्डर कर सकता हूं, राइट। तो ये हो गए कुछ कस्टमर के लिए वैल्यू एडिशन पॉइंट। फॉर रेस्टोरेंट ये वैल्यू एडिशन पॉइंट क्या है, तो फॉर रेस्टोरेंट दिस प्लेटफॉर्म एड्स वैल्यू टू स्मॉल ओनर्स ऑफ रेस्टोरेंट जो अपने ऑनलाइन कस्टमर बेस को इंक्रीज करना चाहते हैं। डिलीवरी पार्टनर्स की मैं बात करूं तो डिलीवरी पार्टनर्स ने के लिए काम करने का एंड जितना काम वो लोग करते हैं वो हिसाब से उनको पैसा मिलता है, राइट। सो दिस एड्स वैल्यू प्रपोजिशन टू ऑल द पार्टीज इन्वॉल्व इन द इकोसिस्टम, और अल्टीमेटली सबको बेनिफिट हो रहा है इसकी वजह से। While these are some of the activities and value proposition, there can be many others as well, right? But यहाँ पे कुछ important points मैं आपको बता देना चाहूंगा कि जब internet companies की बात करें और data की बात ना करें, तो ये तो ऐसा हो गया कि
कार है पर यूज करने के लिए पेट्रोल, कार है पर उसमें पेट्रोल नहीं है चलाने के लिए, राइट? बेसिकली इफ आई से डेटा इज द फ्यूल, इफ इंटरनेट इज कार, सो इसी तरह से ये फूड टेक प्लेयर्स विद द हेल्प ऑफ डेटा एंड मशीन लर्निंग एनालाइज डेमोग्राफिक ऑफ कस्टमर्स, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑर्डरिंग, प्रिफर्ड क्यूजिंस और रेस्टोरेंट्स, और कितनी बार ऑर्डर करना है, क्या ऑर्डर करना है, ये कस्टमर्स के लिए रिव्यूज एंड रेटिंग्स प्रोवाइड करते हैं। तो ये सब इनपुट्स लेकर दिस प्लेटफॉर्म कैन पर्सनलाइज सब्सक्रिप्शन प्लान अकॉर्डिंग टू कस्टमर्स नीड, एंड दे ऑल्सो कैन स्पेशलाइज रिवॉर्ड्स एंड डिस्काउंट प्रोवाइडेड टू द कस्टमर्स, दे कैन ऐड न्यू फीचर्स फॉर द कस्टमर्स। सो विद द हेल्प ऑफ दिस मशीन लर्निंग ये प्लेटफॉर्म राइडर्स की डिलीवरी रूट एंड उनका लोकेशन को ऑप्टिमाइज करता है, एंड विद द हेल्प ऑफ लार्ज डेटा कलेक्टेड फ्रॉम द कंपनीज दे कैन एनालाइज न्यू वर्टिकल्स विच हैव हाईएस्ट कोरिलेशन विद द फूड डिलीवरी। ये पॉइंट, ये तो हो गया कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू से। अब रेस्टोरेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो रेस्टोरेंट्स के लिए दिस प्लेटफॉर्म एनालाइज कितना ऑर्डर किया, कितनी बार किया, कब किया से लेकर क्या रिव्यूज दिए कस्टमर्स ने, दिस ऑल डेटा कैन बी, ये जो सारे डेटा है कैन हेल्प रिकमेंडिंग रेस्टोरेंट पार्टनर्स टू रीडिफाइन देयर मेनू एंड क्रिएट कॉम्बोज एंड ऑप्टिमाइज प्रमोशन एंड टाइमिंग्स फॉर कस्टमर्स, जिसकी वजह से बेनिफिट क्या हो रहा है ये फूड टेक प्लेयर्स को, तो फूड टेक प्लेयर्स कैन इंक्रीज लॉयल्टी विथ रेस्टोरेंट, गेन नेगोशिएशन पावर विथ रेस्टोरेंट एंड कैन इंक्रीज पर्सनलाइज ऑफरिंग, राइट? अब सिंस वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट द इंपॉर्टेंस ऑफ डेटा, लेट सी व्हाट अपॉर्चुनिटीज लाइज फॉर फूड टेक प्लेयर्स इन इंडिया। सो ये स्लाइड में मैं आपके साथ क्या बात करूंगा, दो चीज बात करूंगा, डिमांड साइड फैक्टर मीनिंग कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू से एंड सप्लाई साइड फैक्टर मीनिंग प्लेटफॉर्म पॉइंट ऑफ व्यू से। सो सम ऑफ द डिमांड साइड फैक्टर आर ऑनलाइन डिजिटल बायर्स इज ग्रोइंग एट 12%। ये जो फूड टेक इंडस्ट्री है वो फास्टेस्ट ग्रोइंग ई कॉमर्स सेगमेंट है इंडिया में इन टर्म्स ऑफ देयर रीच एंड एंगेजमेंट टू द कंज्यूमर। जो ये प्लेटफॉर्म की वजह से जो कन्वीनियंस इंक्रीज हो रहा है, जो मल्टीपल ऑप्शंस मिल रहे हैं रेस्टोरेंट कस्टमर्स को, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, स्ट्रॉन्ग नेटवर्क इफेक्ट एंड चेंजिंग कंज्यूमर हैबिट्स। एंड सेम वे टॉकिंग अबाउट सप्लाई साइड फैक्टर, तो फूड टेक कंपनीज प्रोवाइडिंग वैल्यू एडेड फीचर्स टू ड्राइव कस्टमर सेटिस्फेक्शन, जिसकी वजह से ये जो इनका रीच है वो इंक्रीज हो रहा है, वेराइटीज ऑफ कस्टमर्स इनको मिल रहे हैं इन फूड टेक, एंड इंडिया में ये पेनिट्रेशन टर्म्स में भी फूड टेक कंपनीज बहुत पीछे है। अब मैं अगर पेनिट्रेशन लेवल पे कुछ आपको डेटा पॉइंट्स दूं तो कहाँ पे अपने पीछे है, क्या जगह पे अपने पीछे है, तो रेस्टोरेंट फूड टू टोटल फूड कंजप्शन इन इंडिया दैट इज स्टैंड एट 10% इन 2019 कंपेयर टू 54% इन यूएस एंड 58% इन चाइना। जो ऑनलाइन फूड डिलीवरी यूजर्स है हु हैज एक्सेस टू इंटरनेट स्टैंड एट 9% इन इंडिया, जहां अगर मैं बाहर की कंट्रीज की बात करूं तो यूएस में 36% है और चाइना में 50% है। इंटरनेट पेनिट्रेशन की बात करूं तो राइट नाउ 2019 में दैट इज स्टैंड एट 43%, विच इज एक्सपेक्टेड टू रीच एट 68% इन 2025। सो ऑल इन ऑल मेरे को ऐसा व्हाट आई फील इज देर इज अज अपॉर्चुनिटी फॉर दिस इंडस्ट्री फॉर अपकमिंग ईयर्स टू कम। नाउ जैसा कि हम सब जानते हैं कि फूड डिलीवरी प्लेयर्स है ना, अपने आप को सिर्फ फूड डिलीवरी तक रिस्ट्रिक्ट नहीं करना चाहते हैं। सो लर्निंग फ्रॉम ग्लोबल एग्जाम्पल्स, फूड टेक प्लेयर्स कैन डाइवर्सिफाई इंटू रिलेवेंट न्यू ऑफरिंग्स। और इसमें मेरा क्या ओपिनियन है, तो मेरा ये ओपिनियन है कि फूड डिलीवरी बिजनेस इज द टफेस्ट लॉजिस्टिक बिजनेस टू स्केल इट अप, क्योंकि बाकी सब डिलीवरी बिजनेस में इट्स ओके इफ डिलीवरी राइडर्स डिलीवर 2-3 आवर्स लेट, वाइल फूड डिलीवरी बिजनेस में ऐसा नहीं चलेगा, आपको विद इन 40-45 मिनट्स वो डिलीवर करना पड़ेगा बिकॉज ऑफ इट्स पेरिशेबल नेचर ऑफ डिलीवरी। ये फूड डिलीवरी प्लेयर्स आर एबल टू डिलीवर आइसक्रीम बिफोर इट मेल्ट्स, पिज्जा बिफोर इट्स गेट कोल्ड और ग्रोसरीज इन एन आवर, एंड जिसकी वजह से दे कैन मेक द ऑन डिमांड डिलीवरी ऑफ एनीथिंग विद इन अ सिटी अ रियलिटी।
So likewise, what I feel is these players can easily enter into the agencies like grocery, medicine, fresh meat. While if we see, Zomato has already entered into all these segments, right? In terms of leverage, Swiggy has started new services offering called Swiggy Zini, which allows you to deliver or receive anything from one location to another location anywhere in the city. So as and when required, these players are diversifying into new offerings. अब ये सब तो बात कर ली, अब थोड़ा वैल्यूएशन भी देख लेते हैं कि क्या वैल्यूएशन है, राइट? क्योंकि सबको यही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है. तो दिस इज अ लास्ट पार्ट ऑफ माय टुडेज प्रेजेंटेशन. और सिंस ये कंपनीज सारी जो है वो ऑपरेटिंग लेवल वो लॉस मेकिंग कंपनीज है, तो वी कैनॉट कंपेयर इट पी और दिस मैट्रिक्स. तो मैंने फॉर कंपैरिजन पर्पस के लिए दो मैट्रिक्स यूज किए थे, प्राइस टू सेल्स एंड मार्केट कैप टू ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू. सो अगर मैं डिलीवरी हीरो की बात करूं, जो कि जर्मनी बेस्ड कंपनी है, इट इज ट्रेडिंग एट 9.7 का प्राइस टू सेल्स एंड 1.6 का मार्केट कैप टू ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू. लाइकवाइज इफ आई टॉक्ड अबाउट DoorDash, विच इज लिस्टेड इन US मार्केट, इज ट्रेडिंग एट 20 का प्राइस टू सेल्स एंड 2.4 का मार्केट कैप टू ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू. मीडियन, जो चाइना बेस्ड कंपनी है, इज ट्रेडिंग एट 11.5 का प्राइस टू सेल्स एंड 3.2 मार्केट कैप टू ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू. एंड जस्टिस, जो यूरो बेस्ड कंपनी है, इज ट्रेड एट 9.8 प्राइस टू सेल्स एंड 0.8 का मार्केट कैप टू ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू. वेल, जब मैं इंडिया बेस्ड कंपनीज की बात करूं ना, तो इंडिया बेस्ड कंपनीज में यही देखा गया है नॉर्मली कि ये सारी बिजनेसेस को इंडिया में, और कोई भी बिजनेस को इंडिया में एक्स्ट्रा प्रीमियम मिलता है, राइट? सो इन द सिमिलर वे, व्हाट आई फील कि ये Zomato इज आल्सो डिजर्व हायर मल्टीपल्स कंपेयर टू ग्लोबल प्लेयर्स. और मुझे ऐसा लगता है विद द ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू ऑफ रफली अराउंड 10 to 12,000 एंड आई कैन हैप्पी टू गिव दिस 4 to 5x का मल्टीपल. For me, Zomato is expected to list at 50,000 to 60,000 crore का market cap. Right? With this, और हमने अभी तक क्या बात किया कि जैसा कि हम सबने देखा कि this industry has already consolidated a lot. Few of the players have survived and are expected to take a lead. Indian food delivery market is expected to grow at double digit and the current dynamic of this industry suggests that they are just starting their surface. It's all set to deliver faster than we can imagine. Now, with that, I take a leave saying, Surat nu jaman ane Kashi nu maran, which means eat in Surat and die in Kashi for the ultimate experience of the soul. Thank you everyone for patiently listening. I hand over to Shailja, back to you, and we can take questions and answer for the same. Thank you all for once again. Thank you, Sanjay, for this exhaustive presentation. Before we move ahead to Q&A section, I'd just like to take this opportunity to invite everyone, all our attendees, on behalf of Concept Investville, that we are completing 13 years on 1st of August. So we, on behalf of our entire team, I invite you on 1st of August at 11 a.m. It will be a virtual event. And you will be approached personally with the invites very soon. So we'll move to Q&A. Sanjay, the first question is, like you mentioned the industry size in your presentation, the question is, did you refer to the food value? Is it the revenue companies like Zomato generated? Sorry, Shailja, I cannot hear your questions. I don't know. Sanjay, he cannot. Okay, I'll repeat. Or you just. The question is, in the industry size in your present. What is the question? Yeah, so I'll repeat. I'm not. The question is, like you mentioned. Hello, can you hear me now?
Yeah, better. Yeah. So the question is, like you mentioned the industry size in your presentation. So an attendee wants to ask if you meant the value of the food that is ordered or the revenue companies like Zomato generate. So it is valued according to the company's revenue, not the gross order value. All right. The next question is, as we know, soon the IPO will be coming in. What are the business expansion plans going forward? So as we already discussed, some of the new segment which they are entering into, that is nutrition, hyper nutrition, food deliver, nutrition supplements business. Right now in one of the report, I also see that this business is foraying into a loan delivery to restaurant and partners. And they are also, you know, recently we have seen that Zomato has signed up a deal with groceries. So there are various new expansion plan, and we sitting here cannot know which other expansion plans can come up. But of course, there are various other plans for the company. So we'll move to the third question. It is, asset-light companies like Zomato might fit well in your quality filters. The only thing which will be missing is the profit-making part. How are you preparing yourself as a fund manager for such companies? So Siddharth sir, would you like to answer this? Yeah, very good question. Am I audible? Yes, sir. Yes, sir. So, see, profit is one of the criteria, but it should not be the only criteria, right? So we look at many other things also. For example, the framework which we use in that, first thing which is important is size of industry. And as Sanjay has already stated, but I will give you a short brief on what I think about this industry. Food industry in India is about $65 billion. That is around 449 lakh crore industry, right? Out of that, 10% is out of home consumption, which is happening. So 65 into 10% means $6.5 billion is out of home consumption. So that roughly stands at around 4.9 lakh crore of out of home consumption. Now, out of this, 40% is organized and 60% is unorganized. So big market, which is unorganized, is yet to come and migrate to organized sector. Other thing which is very important is, in India, 60 crore people use internet. And out of that, just 5.4 crore people use internet for food delivery. So just 9%. If you compare it with US or China, the numbers are more than 50%. So here again, the opportunity is huge, that huge number of internet users can start for this food delivery. Again, one more important thing which we look at is, in this type of startups, and we should look at, is customer money is more important than investors' money. So generally, what we see, that private equity is investing in most of these startups, right? But they are just investors. We should look at the business model in such a way that customer money is coming in or not. And in Zomato, clearly we can see that customer money is coming in. So customer money is more viable than investor money. And this is one of the important things which we need to look at in any startups. Because see, in a world where money is too much, where there is excess liquidity, investors are there to pour money, right? But we need to see a business model where customer money is coming in or not. So that is a very important thing which we should look at. And finally, one more important thing, that in this startup culture, are they solving customers or not? This is again a very important thing which we should look at. If they are solving a big problem of the customer, then I think this type of models are easily viable. So again, we need to look at from a different lens in terms of valuations. But these are all the other criterias also which we should look at while analyzing a startup or a loss-making company. Thank you, Shilja.
Okay, I think it cleared a lot of it. We'll move to the next question. It is, what are the entry barriers in such a kind of business? The model itself, cash burning capacity, or anything else? So, as we have already seen, this business model is not an easy. Because there are different players like Justeet has come, Delivery Hero has come, Uber Eats had come, Food Panda has come. But they could not scale up this business model. So, cash burning is not a necessary item. वो बिजनेस को कैसे वो लोग एक्सपांड कर पाते हैं, क्या रीच बना पाते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट प्रमोटर कैसे एग्जीक्यूट करता है ये बिजनेस को, दैट ब्रिंग्स दिस बिजनेस वेरी वायबल फॉर द कमिंग नेचर. तो जैसे ओवर अ टाइम हमने देखा कि इंडिया में सिर्फ दो प्लेयर्स, लास्ट 10 इयर्स की अगर मैं बात करूं, 10-12 इयर्स की, तो सिर्फ दो प्लेयर्स ही बच गए हैं, दैट इज जोमेटो एंड स्विगी. और ये दो प्लेयर्स ने पूरी टाइड देखी है, पूरा अप्स एंड डाउन्स देखा है. तो बहुत सारे प्लेयर्स आए जिनके पास कैश बर्निंग कैपेबिलिटी थी, जिनके पास ब्रांड भी था, जिनके पास सब कुछ था, बट स्केल नहीं कर पाए, एंड दे आर एबल टू स्केल इट अप. तो अब गोइंग फॉरवर्ड ये स्केल पे जहां ये लोग खड़े हैं, वो स्केल अचीव करना फॉर अनादर कंपनी इज गोइंग टू बी अ डिफिकल्ट टास्क अकॉर्डिंग टू माई व्यू. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट इज Zomato's मार्केटिंग स्ट्रेटेजी in the context of Zomato entering the business? And how are they ensuring that their merchant and end customer stays sticky and for acquiring new clients? Right. So, जैसे कि ये ना, अगर हम बात करें ना, तो अगर हम दीपेंद्र गोयल का ट्विटर का टाइमलाइन देखे, तो वो ट्विटर के टाइमलाइन में he used to, you know, tweet all the things. तो उन्होंने है ना, during the time of ये जो पेंडेमिक था, उन्होंने कैसे डिलीवरी पार्टनर्स की सेफ्टी के लिए वर्क किया, उन्होंने कैसे रेस्टोरेंट पार्टनर्स के लिए वर्क किया, उन्होंने कैसे लार्जर ऑडियंस, जो लार्जर कम्युनिटी है एज अ होल, उनके लिए कैसे वो लोग ने दे स्टार्टेड गिविंग फूड टू द लार्जर ऑडियंस फॉर जो फूड वेस्ट हो जाता था. तो उन्होंने ये सारे इंसेंटिव, ये सारे जो फूड पार्टनर्स है, वो सारे उन्होंने टेक केयर किया है. वाइल ऑन द कंट्री मार्केटिंग साइड पे, अगर रेस्टोरेंट पॉइंट ऑफ व्यू और प्रो मेंबरशिप पे मैं बात करूं, तो कंपनी इज टारगेटिंग की दे इंक्रीज देयर प्रो मेंबरशिप, जिसकी वजह से इफ यू सी 2000 इन दिसंबर 2020, जितने कस्टमर्स और जितने सब्सक्रिप्शन अदर बिजनेस ने लॉस्ट किए, उतने सब्सक्रिप्शन प्लान्स Zomato ने नहीं लॉस्ट किए कंपेयर टू अदर प्लान्स. सो दे आर कीपिंग देमसेल्फ रेडी and they are keeping themselves up to date for all those items. The next question is, since we know Swiggy is not listed so far and could still burn cash, how well do you think is Zomato placed to take on this competition? Iska answer apne ne already discussed kar liya hai, just like ki cash burning is sirf only criteria nahi hai, right? ये बिजनेस, इसको और अदर इंग्रेडिएंट्स भी चाहिए, जो ये दोनों कंपनी ने ये इंग्रेडिएंट्स ले लिए हैं, लाइक नेटवर्क इफेक्ट है, स्केल आ गया है उनके पास, ब्रांड है, और लास्ट माइल डिलीवरी भी अभी उन्होंने अचीव कर लिया है. तो ये दोनों कंपनीज मोर देन 500 सिटीज पे क्रॉस कर गई है, एंड राइट नाउ इफ आई सी, दोनों प्लेयर्स ने ना डिस्काउंट देना एंड मार्केटिंग स्पेंड, जो पहले इतने कॉस्ट वो लोग स्पेंड करते थे, वो दोनों कॉस्ट कम कर दिए हैं. तो ये दोनों कंपनी अब ऑन हैंड इन हैंड ही चलेगा, एंड सिर्फ कैश बर्निंग करने से कितने टाइम तक स्विगी कैश बर्न कर पाएगा, इट कैन बर्न मोर देन एक्स्ट्रा 1 ईयर ऑल्सो, बट कभी ना कभी स्विगी को भी प्रॉफिटेबल बनना पड़ेगा, क्योंकि स्विगी के पास भी दे हैव अ वेंचर कैपिटलिस्ट हु आर इन्वेस्टेड इन टू स्विगी, तो उसको भी पीछे से प्रेशर होगा टू बिकम अ प्रॉफिटेबल. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाउ डू यू थिंक बिग रिटेल चेन्स लाइक मैकडोनल्ड्स, डोमिनोज, हु आर डिलीवरिंग थ्रू देयर ओन प्लेटफॉर्म्स, कुड बी अ थ्रेट टू Zomato? एक्चुअली इट इज नॉट एट ऑल अ थ्रेट फॉर द Zomato, बिकॉज ऑल दिस बिग प्लेयर्स विच यू मेंशन आर ऑलरेडी पार्टनर्ड विद दिस प्लेयर. All right. Moving on to the next question. It is,
As Zomato and Swiggy charge 30% from restaurants, some new startups charge just 2 to 3% from restaurants. How are you seeing this and how will it affect Zomato and Swiggy? So, Zomato and Swiggy are not charging 30%. They are charging roughly around 20 to 23%. While जो आपने अदर प्लेयर्स की बात की वो 2 to 3% नहीं 7 to 10% पे वर्क कर रहे हैं कंपनीज लाइक डॉट पे डंजो बट उनके पास द प्रॉब्लम इज ये प्रॉब्लम क्या है कि डंजो एंड अगर डॉट पे की बात करें तो ये सारे जो प्लेटफॉर्म्स है दे आर गिविंग जो इन्होंने ये जो प्रोसेस में इवेल्यूएशन आया है वो पूरे प्रोसेस में जो फर्स्ट पार्ट ऑफ इवेल्यूएशन अपने ने देखा था दैट इज रेस्टोरेंट लिस्टिंग एंड डिमांड जनरेशन फॉर द प्लेटफॉर्म दैट इज एग्रीगेटर मॉडल तो ये सारे प्लेटफॉर्म सिर्फ उतना ही दे रहे हैं तो लास्ट माइल डिलीवरी ये लोग नहीं दे रहे हैं एंड दिस इज व्हाट दिस इज व्हाई दिस प्लेटफॉर्म चार्ज एक्स्ट्रा फीस फॉर देम सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज एज वी सी टेक प्लेयर्स आर ट्रेडिंग एट हाई वैल्यूएशन एंड Zomato वुड बी नो एक्सेप्शन टू दिस रैली सो हाउ डू यू सी दीज वैल्यूएशंस As already discussed in the last presentation, I see Zomato coming at a market cap of 50 to 60,000 crore, which in my opinion is reasonable if it is coming at that valuation. If it is crossing more than 60,000 crore, then I will be very cautious and look forward. And going forward, if I see जो इन्होंने ये ट्रेंड सेट किया है दैट इज कंट्रीब्यूशन टू ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू और ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू इफ दैट इज प्रॉफिटेबल और नॉट If अगर ये प्रॉफिट कंटिन्यू होता है एंड दे आर एबल टू एक्सपांड इन टू द न्यू जोग्राफी न्यू सिटीज इन इंडिया एंड आर एबल टू यू नो कम अप विद द न्यू प्रोडक्ट्स एंड न्यू ऑफरिंग एंड पर्सनलाइज ऑफरिंग फॉर द कस्टमर्स आई डू नॉट सी एनी प्रॉब्लम इन टर्म्स ऑफ वैल्यूएशन बिकॉज दिस इंडस्ट्री इज ग्रोइंग एट दिस प्लेयर्स इज ग्रोइंग एट मोर देन 100% एंड फॉर द 100% ग्रोथ रेट एनी वैल्यूएशन कैन बी जस्टिफाइड Shilja, I just want to add here. As an investor, we are now all lucky that we are going to witness this type of companies being listed in the secondary market. Earlier, what used to happen that most of these companies were getting money from private equity players and they were not coming on the board or you can say on listing with NSE or BSE. So this is the first thing which we need to see that this type of technology, new age technology companies are coming on board. This is the first thing. Second thing is the entrepreneurs which are coming again are first generation entrepreneurs. Dipender Goyal is a first generation entrepreneur. His father was a school teacher in a government school. So he is coming from a very humble background. So this is again a very good important thing which we should look at that India is witnessing things which we have never seen. So this is again because earlier what used to happen that Tata, Birla, Ambani, only their son, daughters would flourish. But now you can see many startups, they are first generation entrepreneurs. So this is the thing we should look at. Third thing is they are very young. Dipender Goyal is 38 years old. So again, if you see the history of India in 1990s, Mukesh Ambani was in his 40s. And he did very well in next 20 years. In year 2000, Bhaskar Bhatt of Titan was in his 40s. And he did very well for next 20 years. Similarly, now Dipender Goyal and many other companies, promoter are near this age. So what happens in this age bracket is they have experience of last 10-20 years. And they have passion. They have hunger for success. They want to do something. Because what we have seen is if a promoter gets old, 60, 65, then he loses some hunger for success. He is very, he becomes saturated. He becomes conservative. He will not take much risk. But at the age of 38, 40, you will take risk. You will have hunger for success. You will have passion to work. So these are all the factors which we should look at in this type of IPOs, which are going to come in 2021. The next question is, seems like food tech business are able to add newer revenue streams like premium membership. As per you, are there any other revenue streams to become a part in the future?
as we already discussed, apart from food delivery, there are 3 to 4 other segments like platform services. They charge advertisement fees. Then the new segment which is coming up is nutrition. Then the other segment which is B2B hyper pure. So there are other various levers available for the companies, and you know, with tying up with grocers, they have a large buffet of, you know, क्या कस्टमर्स को भी क्या ऑर्डर करना है एंड रेस्टोरेंट्स को भी क्या ऑर्डर करना है, तो उनके पास पूरी सप्लाई चेन आ जाएगी. दिस विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर द प्लेयर्स लाइक Zomato. एंड अकॉर्डिंग टू माई व्यू, इन दिस पीरियड ऑफ टाइम वन बिजनेस कैनॉट सक्सीड. उसको पार्टनरशिप करके या उसको अदर प्लेयर्स के साथ कोलैबोरेट करके ही आगे बढ़ना पड़ेगा, एंड विच इज राइट स्ट्रेटेजी अकॉर्डिंग टू मी. दिस इज इन कंटिन्यूटी टू द प्रीवियस क्वेश्चन. Internationally, as they are a bit mature than Indian market, are they seeing some new revenue streams? So internationally also, if we say the players which are adding up the new revenue stream for the companies are in the last 1.5 years only. So DoorDash is also trying the same, and Midyan is also trying the same. So they are going into movie tickets as well. They are going into, you know, other segments like unka groceries ka segment. They are also going into these segments only. And apart from this, ye trend last 2 years se hi hua hai globally. Aur India mein abhi, aur India mein bhi ye trend start ho gaya hai. Okay. One point which I want to add here is that if we just move out of this food industry space, and if we look at one giant mammoth which has successfully been able to add, you know, a lot of feathers to its cap is Amazon, right? It started from an e-commerce book delivery platform. Then it kept on adding. So for a long period of time, it consolidated and it stayed into its own business. Later, it added something which we call AWS today, and which is sort of a cash generation machine for Amazon. And in last 2-3 years, if you see, Amazon has added a plethora of different lines of businesses. Like they entered into live streaming, video streaming with Amazon Prime. They entered into payment services. They acquired, I think, one grocery food chain, and the Whole Foods, I think, right? So if we just go out of this food industry, of course, it's a very nascent industry. Globally, it has not spent a lot. We have not seen these players operate for 20, 30, 40 years now. But once they become matured enough, just like Amazon has become, I think in the later part, they'll be able to add a lot of services into their chain of offering. And that, I think, there will be a lot of optionality which will kick in at that point in time. Okay. Moving on to the next question. As number of orders has increased drastically in the last 3 years, because of small base and also lack of awareness among people, do you think it will again grow at this pace going forward? Or according to you, what will be the growth rate going forward? So what we are seeing in number of orders is just a scratch right now. We have not seen a large number of orders or the Indian audience to, you know, using this platform. As we already discussed, they are, you know, roughly at 20% of the people are using online shopping in India, right? So the number of orders, and as we already discussed, restaurants, matlab, as the number of orders keep on increasing, and as the ye orders frequency yahan se, what we see is going to increase substantially because of urbanization, because of women working, and because of Indian demographics are changing and young population in India. So ye sare reason ki wajah se ye platform number of orders increase hoga, and I see jo growth rate abhi chal raha hai, that is roughly around more than 100%, it is going to be there in the coming 3 to 5 years. Just to quantify this point, there are around 4,000 cities in India,
and Zomato, I think, is just playing with 550 odd cities, which is sub 15% kind of a number. So this is one big engine which might fire, which will fire for Zomato going forward as they, you know, penetrate in more and more cities. After this, let's say this becomes saturated, there are other engines also which can fire for Zomato. As Sanjay said, that urbanization is increasing, walking population will increase. So as in, and of course, the number, the frequency at which people eat non-home cooked food is increasing. So even if the saturation point comes for the penetration of cities, there are multiple different revenue drivers which can fire for a company like Zomato, and I think can sustain this growth for a good period of time. I'm not sure about this 100% number, but I think this company has potential to sustain this huge growth number for foreseeable future, it seems. Yeah, just to add, as per my reading, I feel that this company can grow at 20-25% revenue for next 10 years, and that should not be a problem. Here's the last question. The markets don't really like non-profit making companies. So how do you think market and investors should look at it? Siddharth, sir, would you like to answer this? Market is also changing. Earlier, this was the scenario that they didn't like loss-making company. They didn't like companies which don't pay dividends. But now the scenario has changed. So recently, we saw some listings like Burger King. It is a loss-making company and it came on the bourses. So many such companies will come and list. And as per my latest reading, the roadshow which Zomato is doing currently, they are getting immense response, even from domestic institutions as well as FIIs. So there will be a huge appetite, and I feel it will get oversubscribed in a big way. So I don't feel that this is the criteria which investors and the investors who are much more experienced now. Other thing which I want to add here is there will be pressure from this type of investors to make these companies profitable in maybe 2 years, 3 years. So once they are listed, analyst and investor community will ensure and try to persuade management to become profitable. So that is one thing which I also see. And I think that I was hearing interview of Mr. Sanjeev Bikhchandani, who is founder of InfoEdge and who has helped Zomato by funding in its initial days. He also said that this type of companies will get profitable in next 2 to 3 years. So be it Zomato, be it Policy Bazaar. So I don't see it as a concern. All right. I think we are about to close the web near the closure of the webinar. So Siddharth, would like to give some closing comments. No, nothing. I think everything has been covered very well by Sanjay. Even I learned many new things, new jargons, how to analyze this type of companies. So very well done, Sanjay. Hope it is helpful to most of the participants who were here. And I think the webinar is now currently 1 hour, 30 minutes. So kudos to you. Thank you so much, sis. Anyone else from the panel would like to add words? I think I would like to add just one note here, that so far what we have discussed is all positives and all bullish stuff on Zomato. But that does not mean that one can, you know, ignore facts and ignore the reality of the company and just, you know, get onto the bandwagon without thinking anything. We have to keep our eyes and ears open. We have to listen to what is the facts which are moving on the ground, and then and only then get into a particular investment. So I think that is something which I want to communicate to all our attendees today. Yeah, that is it. And one more point from my side. I'm Hemant Desai. I would like to convey that the kind of presentation that you have seen from Sanjay, this is the quality of research that we have. And the way he has analyzed this company, Zomato, we do for all the companies that we hold in our portfolios,
and in our shortlist for targets. So it is very important to do right kind of research, and we do right kind of research. Thank you. Okay, so before we depart, I'd just like to invite everyone again on behalf of Concept Investwell that we are celebrating our 13th anniversary on 1st of August, 11 in the morning. So hope to see you there again. And thank you for attending this presentation. Thank you, everyone.